गाइस, क्या आप पानी में रहने वाले दो जानवरों के फोटो देखकर उनके नाम बता सकते हैं? चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, इस जानवर को 3 सेकंड तक ध्यान से देख लो और बताओ कि इस जानवर का क्या नाम है। इस जानवर का नाम था ऑक्टोपस। जिसको पहले से ही पता था, सिर्फ वही लाइक का बटन दबाएंगे। चलिए नंबर 2, अब इस जानवर को भी 3 सेकंड तक ध्यान से देख लो और बताओ कि इस जानवर का भी क्या नाम है। अगर आपको इस जानवर का नाम पहले से ही पता है तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर कमेंट में इस जानवर का नाम लिख दो।